ऑक्सीटोसिन। आप जो बोलते हो ये एक लोकल डेयरी फार्म है शाहबाद डेयरी में। यहाँ पे देखो इस छोटे से मेल काफ को कैसे बांध के रखा हुआ है अपनी माँ से अलग। देखो इसके पैर में चोट भी लगी है, कितना प्यारा है ये। और इसकी माँ है शायद। और देखो आप सीधा ऑक्सीटोसिन। आप जो बोलते हो यहाँ नहीं यूज़ होता, हर जगह ऑक्सीटोसिन यूज़ करा जाता है। छोटी से छोटी डेयरी फार्म में हम लोग एक छोटे से डेयरी फार्म में है, एक घर है जहाँ पे सिर्फ 3 गाय है। एक गाय है, 2 भैंसें हैं। और देखो यहाँ पे भी ऑक्सीटोसिन बहुत ओपनली यूज़ होता है। और इनके बच्चे नहीं है कहीं पे, सिर्फ एक ये बच्चा है और ये मेल है। तो इन्होंने बोला इसको भी हम कहीं ना कहीं भेज देंगे। आपको पता है कहाँ भेज दिया जाता है, क्योंकि इंडिया में भैंस का कटना लीगल है। तो मेल तो कटेगा ही, और फीमेल जब ये बड़ी हो जाएगी, दूध नहीं दे पाएगी, तो इनको काटा जाएगा।